ବର୍ତ୍ତମାନ ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ପୁଣି ଆସୁଛି ନୂଆ ଅପଡେଟ୍। ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟ, ଆସନ୍ତାକାଲି ଲଘୁଚାପ, 4 ଦିନ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ନେଇ ସତର୍କ ସୂଚନା। ପବନ ବହିବ, ବର୍ଷା ବଢିବ, ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ଛେଚିବ। ଲଘୁଚାପ ନେବ କି ବାତ୍ୟା ରୂପ? ବଢୁଛି ଭୟ। ଓଡ଼ିଶାର ପିଛା ଛାଡୁନି ଲଘୁଚାପ। ଲଘୁଚାପ ପରେ ଲଘୁଚାପ ଆସୁଛି ଆଉ 3ଟି ଲଘୁଚାପ। ଏସବୁ ଜିଲ୍ଲାକୁ ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି କଲା ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आपण देखुंती आज ताजा खबर। तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आपण मैंने जानीपर। तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलग सांग साथी मान वीडियो को शेयर करनी। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आम चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे आम चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था। तेज आसंता 8 तारिख में राज्य में लघुचाप सृष्टि हो। आज दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आंध्र उपकूल में घूर्णिबलय सृष्टि होइछे। आसंता काली यह लघुचाप रूप नेब। यह प्रभाव में ओडिशा रे आसंता 4 रु 5 दिन अति प्रबल बर्षिब। राज्य में 10 तारिख जाए वर्षा लगी रही बेले 11 तारिख रु वर्षा बढ़िब। पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछे। तेबे 11 तारिख पर राज्य में पुणी आउ 2टी लघुचाप। तेबे आज गंजाम, गजपति, कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट, पुरी आदि जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही है। तेज आसंता काली गजपति, गंजाम, पुरी, कोरापुट, रायगड़ा रे अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। मालकानगिरी, कलाहांडी, नयगढ़, कंधमाल, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर और खोर्धा जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही है। सेहीपरि 9 रे नवरंगपुर, गजपति, गंजाम, मालकानगिरी, कोरापुट, कंधमाल, कलाहांडी और रायगड़ा रे अति प्रबल वर्षा हो पारे। भद्रक, जाजपुर, पुरी, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा आदि समेत पश्चिम ओडिशार किछि जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही है। तेज 10 रे पश्चिम ओडिशा रे अति प्रबल वर्षा हो पारे। सेहिभଳି दक्षिण ओडिशार किछि जिले में भारी वर्षा हो पारे बोली आंचलिक पाणीपाग विभाग आकलन करिछे। वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते आज मध्याह्न पूर्व दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में घूर्णिबलय सृष्टि होइछे। आसंता 8 तारिख में केन्द्रीय पश्चिम बंगोपसागर एक घनीभूत होई लघुचाप हेब। क्रमशः यह आंध्र उपकूल मुहाइब। 9 तारिख में उत्तर आंध्र उपकूल स्पर्श करी पश्चिम आड़ को गति करिब। समुद्र में थिबा बेले घंटा को 60 रु 80 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब। मझिरे मझिरे 80 रु 90 किलोमीटर बेगरे पवन झटका देई पारे, किंतु स्थलभाग में बेसी पवन बहिबार नाही बोली से आकलन लगाइछंती। तेबे परे या नहीं अधिक स्पष्ट होई परिबो। सेपटे लैंडफॉल करिबो प्रलयंकारी घूर्णिझड़ हिनामोनर। लैंडफॉल करिबो शक्तिशाली घूर्णिझड़ सुपर टाइफोन हिनामोनो आज साउथ कोरिया रे दक्षिण भाग में लैंडफॉल करिबो। लैंडफॉल बेले हिनामोनर तार उग्र रूप देखाइबो। घंटा प्रति पवनर बेग सर्वाधिक 210 रु 250 किलोमीटर टपी पारे। साउथ कोरिया स्थलभाग छुईबा परे यह क्रमशः जापान नॉर्दर्न सप्पोरो शहर को गति करिबो। कोरिया पाणीपाग प्रशासन केएमए सूचना अनुसार सुपर टाइफोन हिनामोनर लैंडफॉल करिबा परे व्यापक क्षति घटाइबो। तेबे एथला वर्तमान पाणीपागर ताजा लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट। आगको नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु।